हेलो फ्रेंड्स, दीप्स किचन में आपका स्वागत है। आज हम बनाएंगे वेज फ्रैंकी जो गेहूं और सूजी के आटे से बनाई है। तो चलो देखते हैं वेज फ्रैंकी बनाने की सामग्री। गेहूं का आटा 1 कप, उबालकर स्मैश किया हुआ आलू 2 कप, पत्ता गोभी 2 कप, धनिया बारीक काटी हुई आधा कप, चीज 1 कप, अदरक लहसुन और हरी मिर्च की पेस्ट, सॉस, सूजी, ये बारीक सूजी है 2 टेबलस्पून लिया है। इसमें 4 टेबलस्पून पानी डालकर भिगा के रखा है। लाल मिर्च मसाला, तेल, नींबू का रस, अमूल बटर, नमक स्वादानुसार। सबसे पहले हम चपाती का आटा गूंथ लेंगे। एक बाउल में गेहूं का आटा लेंगे। ये सूजी, नमक, 1 टेबलस्पून तेल। अब इसमें थोड़ा थोड़ा पानी डाल के गूंथ लेंगे। इस प्रकार आटा गूंथ लेना है। इसे थोड़ा सॉफ्ट ही रखना है। सूजी डालने के कारण ये चपाती हमारी क्रिस्पी हो जाएगी। हमारा आटा तैयार है। अब इसे ढक के 10 मिनट के लिए रख देंगे। तब तक हम फ्रैंकी का स्टफिंग कर लेंगे। पैन गरम करने के लिए रखते हैं। गैस धीमी आंच पर रखनी है। कढ़ाई गरम हो गई है। अब हम इसमें तेल डालेंगे। याद रहे गैस धीमी आंच पर रखनी है। एक टेबलस्पून अदरक लहसुन की पेस्ट, अब इसमें लाल मिर्च पाउडर डालेंगे। एक टीस्पून लाल मिर्च मसाला। तो मिक्स करेंगे अच्छी तरह से। अब इसमें स्मैश किए हुए आलू डालेंगे। इसे मिक्स कर लेंगे। अब इसमें नींबू का रस, धनिया, और नमक स्वादानुसार। स्टफिंग को अच्छी तरह से मिक्स कर लेंगे। इसे 1 मिनट तक चलाते रहना है।
अब ये मिश्रण हो गया है, गैस बंद कर देंगे और बाउल में निकालेंगे। 10 मिनट हो गए हैं। अब हम देखते हैं आटा हमारा अच्छी तरह से फूल गया है। इसकी हमें चपाती बनानी है। इसके 2 छोटे छोटे गोल करेंगे। तब तक तवा गरम करने के लिए रखते हैं। थोड़ा सा तेल लगाएंगे ताकि चिपके नहीं। तवा गरम हो गया है। अब हम चपाती सेक लेंगे। गैस धीमी आंच पर रखनी है। चपाती नीचे से थोड़ी सेक गई है, दूसरी साइड। नीचे से भी आधी सेक गई है। अब इसे अमूल बटर लगा के सेकेंगे। हमारी चपाती क्रिस्पी हो गई है। सब साइड से दबा दबा के सिकाएंगे। ये अच्छी तरह से गोल्डन ब्राउन हो गई है। अब इसे निकाल लेंगे। दूसरी चपाती सेक लेंगे। अब हमारी दूसरी चपाती भी सेक के तैयार हो गई है। गैस बंद कर देंगे और इसमें स्टफिंग भरेंगे। अब दोनों चपाती को सॉस लगाएंगे। अब इसके ऊपर पत्ता गोभी डालेंगे। अब ये हमारा मिश्रण इसे सेट करेंगे बराबर बीच में। इसके ऊपर चीज, अब इसे फोल्ड करेंगे।
इसे फोल्ड करेंगे। अब हमारी वेज फ्रैंकी खाने के लिए तैयार है। आपको अगर मेरा वीडियो पसंद आया हो तो उसे लाइक करें और शेयर करें। नए नए रेसिपीज़ के लिए मेरा चैनल सब्सक्राइब करें।